कभी सोचा है वॉशिंग मशीन में कपड़े इतने साफ कैसे हो जाते हैं? देखो, सिर्फ पानी से कपड़े साफ नहीं होते। असली काम होता है मूवमेंट प्लस डिटर्जेंट प्लस फ्रिक्शन का। जब मशीन चालू होती है तो अंदर का ड्रम कपड़ों को घुमाता है। कपड़े आपस में टकराते हैं, रगड़ खाते हैं। यही फ्रिक्शन गंदगी को ढीला करता है। अब आता है डिटर्जेंट। इसमें ऐसे केमिकल्स होते हैं जो तेल और गंदगी को पकड़कर पानी में घोल देते हैं। मतलब जो दाग कपड़े से चिपका था वो अब पानी में तैरने लगता है। फिर मशीन बार बार पानी घुमाती है और उसी गंदगी को बाहर निकाल देती है। इसीलिए अगर तुम बहुत ज्यादा कपड़े एक साथ भर देते हो तो वो ठीक से रगड़ नहीं खाते और साफ भी नहीं होते। अब समझ आया, मशीन सिर्फ घुमाती नहीं, साइंस से साफ करती है।